सब्सक्राइब कीजिए आई टी बॉक्स चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो आई टी बॉक्स और मैं आपका दोस्त नासिर। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ जी F5 यूथ। ओप्पो मोबाइल का F5 यूथ है और बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही ज़बरदस्त। जितनी भी तारीफ़ की जाए उतनी कम है और बहुत ही अच्छी लुक है और बहुत ही अच्छी एलसीडी है, फुल्ली एचडी डिस्प्ले है और 6 इंच की एलसीडी है जी। मैं अपना कैमरा ज़रा ठीक कर लूँ और आपको चेक करवाता हूँ सही तरीके से। अच्छा, ये सिर्फ 27,900 रुपये में आपको बाज़ार से बासानी मिल जाएगा, सिर्फ 27,900 रुपये में, जी हाँ। अच्छा जी, अगर किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। पहले ये रेड बटन को दबाए ऐसे करके, फिर बेल को दबाए ऐसे करके, और फ्री है, बिल्कुल फ्री, कोई पैसा नहीं लगता, बिल्कुल फ्री है जी। अच्छा जी, अभी मैं आपको इसकी तमाम चीज़ें चेक करवा देता हूँ। ये चेक कीजिए, इसकी एलसीडी है पूरी, ये 6 इंच की है। इसकी मैं स्पेक्स अभी थोड़ी देर में आपको बताऊँगा। और ये आती है इसके साथ डेटा केबल आती है जी, ठीक है जी, डेटा केबल। और 6 इंच एच डी डिस्प्ले है इसकी, 2.5 ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, 3 GB रैम है, 32 GB रोम है, ये एंट्री आती है इसके साथ। और 13 मेगापिक्सल इसका बैक कैमरा, फ्रंट कैमरा इसका 16 मेगापिक्सल है, फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ है, और 4G LTE है। 3200 mAh की बैटरी है, बहुत अच्छी बैटरी है। और ये अडाप्टर है इसका 2 मिलियन पेयर का, मैंने चेक किया था इस बार, ठीक है जी। तो ये अच्छा मोबाइल इन्होंने बनाया। और ये इसके साथ बैक कवर आता है, इसका सिलिकॉन का बैक कवर है ये वाला। और ये है इसके साथ बुक जो कोई पढ़ता नहीं है। और ये है इसके साथ बॉक्स, इसमें यहाँ पे छुपा के रखी होती है इन्होंने। वो क्या कहते हैं, पिन होती है जिसे आप सिम निकालते हो डालते भी हो, ठीक है जी। अभी हम इसकी सेटिंग कर लेते हैं और देखिए बहुत ही अच्छा मोबाइल है, फुल्ली टच है, यानी कि बटरलेस कहते हैं इसको, यानी कि बॉर्डर जो सा है इसका लेस है और स्क्रीन इसकी ज़्यादा है, ठीक है जी। तो अभी हम पाकिस्तान चूज़ करके इसको नेक्स्ट कर लेते हैं। और ओप्पो के बहुत बेहतरीन मॉडल्स और भी आ रहे हैं। एक मॉडल मैंने आज ही देखा था, उसका मुझे नेम भूल गया। तो वो आ रहा है जी, उसमें फेस अनलॉक भी होगा, जिसकी वजह से उसमें उन्होंने फिंगरप्रिंट वगैरह कुछ भी नहीं दिया हुआ। तो इंशाल्लाह वो भी बहुत जल्द मार्केट में आ जाएगा अगले साल इंशाल्लाह। अभी सैमसंग के भी मॉडल आने वाले हैं, बहुत अच्छे मॉडल आने वाले हैं, और लोग इंतज़ार करो, पैसे संभाल के रखो, अभी फटाफट नहीं कुछ लेना, ठीक है जी। तो ये थी आज की न्यूज़। तो हम इसको चेक कर लेते हैं पहले। ये नीचे से ये स्वैप क्यों नहीं कर रहा, चेक कर लेता हूँ, ट्राई करूँ। चलिए पहले इसकी लाइट ज़्यादा कर लेता हूँ मैं, और ये दोबारा से चेक कर लेते हैं। ये नीचे से आ गया, ठीक है जी। तो हम इसकी लाइट बढ़ा देते हैं, वाईफाई को बंद कर देते हैं और चेक कर लेते हैं पहले कौन सी आपको चीज़ दिखाई है। अच्छा, पहले चले जाते हैं हम सेटिंग में। सेटिंग में जाके मैं चेक करवा देता हूँ आपको इसमें क्या क्या है। अच्छा जी, इसकी मैं अबाउट ढूंढ रहा हूँ, अबाउट मुझे मिल नहीं रही, पता नहीं कहाँ चली गई है। ये है, ठीक है जी। तो अबाउट में हम आ गए। अबाउट में आप चेक कर लें, मेरा मोबाइल का फोकस सही तरीके से नहीं कर रहा, लेकिन 7.1.1 इसका सॉफ्टवेयर है एंड्रॉयड, ठीक है जी। ऑक्टा को प्रोसेसर है इसका, रैम इसकी 3 GB तक है जी, 3 GB इसकी रैम है, ये आप देख रहे होंगे। और रोम इसका जी 32 GB है, और 21 पॉइंट कुछ इसका फ्री होता है। अच्छा जी, अब चले जाते हैं एडिशनल सेटिंग में। एडिशनल सेटिंग में ये चेक कर लेंगे, तमाम सेटिंग्स है इसकी। स्टोरेज में चले गए, स्टोरेज में कितनी फ्री है वो मैं आपको एक बार फिर दिखा दूँ। 21.1 मेगा से GB इसकी फ्री है, ठीक है जी। तो इतनी फ्री होती है, पहले ये अभी ऑन ही हुआ, ठीक है। तो तकरीबन 11 बन जाती है, 11 के करीब 11 GB इसकी यूज़ होती है। और इसके अलावा ये बैक कैमरा इसका बहुत ही औसम है, जैसे ओप्पो का कहा जाए, साथ वाले भाई थे ना जो राइट साइड पे, इनका ये मोबाइल है, इन्होंने लिया जी पाजी पैसे खर्च करके। अच्छा जी, उसके अलावा इसमें बहुत अच्छे फीचर्स हैं, कैमरा लाइव फोकस भी है और ब्यूटी भी है, और काफ़ी चीज़ें हैं जो कि अभी मैं आपको डिस्कस नहीं कर सकता, वो रिव्यू करूँगा तब करूँगा, अभी अनबॉक्सिंग है, ठीक है जी। तो ये बट साहब, बड़े बट साहब, ये बट साहब सुल्तान बट साहब हैं, और साथ में हमारे हैदर बट साहब हैं। तो ये हमारे साथ है, वो कह रहे थे कि मोबाइल बहुत औसम है, स्लिम मोबाइल है, बिल्कुल स्लिम है। और आपको मैं चेक करवा रहा हूँ, बहुत स्लिम मोबाइल बनाया और बहुत प्यारा मोबाइल बनाया। यहाँ पे ये सिम पड़ती है, इसमें एक सिम पड़ेगी और एक मेमोरी कार्ड, या दोनों सिमें पड़ेंगी, ठीक है जी। तो ये बैक सेंसर इसका बहुत ज़बरदस्त बनाया, अंगूठे का साइन लगता है, हालांकि उंगली लगानी होती है हमने, लेकिन साइन उन्होंने अंगूठे का लगा दिया, ठीक है जी। तो शायद ये चाइनीज़ समझते हैं कि अंगूठा यहाँ पे लगाते हैं, लेकिन फिंगर वाला होता है सीन। अच्छा, ये अभी इसमें निकालते हैं हम सिम, नहीं दोनों सिमें पड़ेंगी और मेमोरी कार्ड ऑप्शन भी है, यार मैं गलत बोल दिया। अच्छा जी, दोनों सिमें और मेमोरी कार्ड सपोर्टेड है, बहुत ही अच्छा मोबाइल है, बहुत ही ज़बरदस्त कलरफुल मोबाइल है, और फुल्ली टच है जी, फ्रंट से और बैक पे सेंसर है इसका जो मैंने आपको दिखा दिया।
अभी इसमें सिम डाल के इंसर्ट करके मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ। अच्छा जी, मोबाइल एक्टिवेशन करना पड़ता है। अगर आपने एक्टिवेशन नहीं किया हो तो आप एक्टिवेशन खुद से कर लीजिए। वो तरीका मैं आपको बता दूंगा, शायद शायद बता दूं। अभी ये रीस्टार्ट हो रहा है, तो अभी चेक कर लेते हैं कुछ और चीज़ें। तो ये ओप्पो का आ जाएगा। मैं आपको डिज़ाइन एक बार फिर दिखा देता हूँ। ये देखें, साइड पे स्पीकर है, राइट साइड पे। हालांकि ये उल्टा पकड़ा है इसलिए ये लेफ़्ट साइड पे हो जाता है अगर सीधा पकड़े तो, ठीक है जी। तो ये है इसकी बॉडी शाइनिंग, ये गोल्डन कलर में है। गोल्डन में आपको ये मिलता है बैक से गोल्ड, फ्रंट से वाइट कलर का, ठीक है जी। तो गोल्डन में ऐसा होता है और ब्लैक में टोटली ब्लैक आपको मिलता है। अच्छा, तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरी वीडियो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया आप सबका, ठीक है जी। तो ये मैसेज आप सबके लिए। और इसके बाद एक और मैसेज आपको मिलेगा, वो ये है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है जी। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जहाँ पे आपका दिल करे। और मेरी वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया मेरे भाई। अच्छा जी, कुछ चीज़ें हैं जो मुझे लग रहा है कि मुझे खुद से करनी पड़ेंगी, और मेरे दोस्त मुझे कह रहे हैं कि इसको वीडियो को बंद कर दें। तो बराए मेहरबानी अभी मैं बंद करने लगा हूँ। और मुझे दुआ में ज़रूर याद रखिए, आपका दोस्त नासिर। अल्लाह हाफिज़ ओ नासिर।